अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं आपको वेलकम करता हूं अपने चैनल में। और इस वीडियो में बात करने वाले दोस्तों ट्रेन सर्विस के बारे में। यहां पर ट्रेन सर्विस कब रिज्यूम हो जाएगी दोस्तों, सारा कुछ इस वीडियो में बताने वाले हैं। लेकिन दोस्तों अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही में घंटे का ऑप्शन आता है, इसको भी प्रेस कीजिए ताकि जब भी हम कोई वीडियो अपलोड करेंगे तो आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल जाएगी। तो ज़्यादा टाइम लगाते हुए वीडियो को चले शुरू कर लेते हैं। दोस्तों यहाँ पर जो ट्रेन की सर्विस है वो जल्द ही रिज्यूम की जाएगी, तो फर्स्ट जुलाई आपको देखने को मिल जाएगी। तो फ़िलहाल के लिए यहाँ पर जो है वो जून जा रहा है, तो फर्स्ट जुलाई को आपको यहाँ पर जो ट्रेन सर्विस है वो देखने को मिल जाएगी। क्योंकि यहाँ पर हाल ही में ही एक ऐलान कर दिया गया है कि जो ट्रेन की सर्विस है यहाँ पर फर्स्ट जुलाई को इसको रिज्यूम किया जाएगा। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। तो मिलते किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।